वैसे तो मैं बहुत शायरी करती हूँ, बहुत शायरी लिखती हूँ बीटीएस और बीटीएस आर्मी पे, लेकिन एक शायरी मैं बीटीएस हेटर को डेडिकेट करना चाहती हूँ। सबको नहीं, बस उनको जो बीटीएस के बारे में बहुत बुरा बोलते हैं, जो बीटीएस के वर्क, उनके हार्ड वर्किंग के बारे में बुरा बोलते हैं और उनका मजाक उड़ाते हैं। सो लिसन प्लीज, तू कुछ उखाड़ ना सकेगा, बस तू बोलता रहेगा। वो एक आसमां है, तू उसे छू ना सकेगा। इतना ही है अगर घमंड तुझ में, इतना ही है अगर घमंड तुझ में, तो कर कुछ तू भी काम बड़ा। अपनी इस गंदी सी जुबान को लगाम दे जरा। उनकी सोच भी है तेरी या औकात से बड़ी, क्योंकि उनके साथ उनकी पूरी आर्मी है खड़ी। अब तू बस करवा ले अपना मुंह काला, बीटीएस के साथ खड़ा है खुद वो ऊपर वाला। थैंक यू सो मच।